हेलो गाइस, आप जो अपने स्क्रीन पर देख रहे हैं वो एक 19वीं सदी का इजाद किया हुआ टाइपराइटर है। दोस्तों, बढ़ती हुई टेक्नोलॉजी ने नई नई चीज़ों के आने से लगभग आज ये टाइपराइटर बहुत कम देखने के लिए आपको मिलते हैं। लेकिन अगर आप किसी सरकारी बिल्डिंग में जाएंगे, जैसे कि कोर्ट हुआ या कोई भी बिल्डिंग सरकारी हुई, तो वहाँ पर आज भी ये आपको देखने के लिए मिल जाएंगे, क्योंकि आज भी बहुत सारे न्यायिक कार्यों में इसका इस्तेमाल किया जाता है। जिन व्यक्ति को आप इस वीडियो में देख रहे हैं उनको पंडित जी के नाम से जाना जाता है। वो लगभग पिछले 50 सालों से इस कोर्ट में टाइपिंग का काम कर रहे हैं, और आप विश्वास नहीं करेंगे कि आज भी इनकी टाइपिंग और इनकी ड्राफ्टिंग कई सारे कंप्यूटर वाले जितने भी कोर्ट में हैं आज के टाइम में, उनसे बढ़िया और उनसे अच्छी है। दोस्तों, टाइपराइटर का इतिहास कोई इतना पुराना नहीं है, लगभग 100 से 120 साल पुरानी बात है, लेकिन आज ये देखने को नहीं मिलता। और